एक साधु घाट किनारे अपना डेरा डाले हुए था। वहां वह धुनी जलाकर बैठा रहता था और बीच बीच में जोर जोर की आवाज में चिल्लाता रहता था कि जो चाहोगे वो पाओगे, जो चाहोगे वो पाओगे, जो चाहोगे वो पाओगे। जो उस रास्ते से गुजरते थे वो उसे पागल समझते थे और उसकी बातों को अनसुना करते थे, और जो उसकी बातों को सुनते थे वो उसकी बातों पे हंसते थे। एक दिन उस रास्ते से एक बेरोजगार युवक गुजरा। उसके कानों में आवाज आई, जो चाहोगे वो पाओगे, जो चाहोगे वो पाओगे। यह आवाज सुनकर युवक अचंभित हुआ। आवाज कहां से आ रही है, आवाज कहां से आ रही है? यह आवाज सुनकर युवक साधु के पास गया और बोला, बाबा बाबा, आप बहुत देर से बोल रहे हो कि जो चाहोगे वो पाओगे, जो चाहोगे वो पाओगे। क्या आप सच में मुझे वो दे सकते हो जो मैं चाहता हूँ? हाँ। साधु बोला, हाँ बेटा। नहीं, हाँ बेटा, पहले ये तो बताओ, पहले ये तो बताओ तुम्हें चाहिए क्या? युवक बोला, बाबा बाबा, मैं चाहता हूं कि एक दिन मैं बहुत बड़ा हीरों का व्यापारी बनूं। क्या आप ये मेरी इच्छा पूरी कर सकते हैं? बाबा बोला, हाँ बेटा, हाँ बेटा, मैं तुम्हें एक हीरा और एक मोती देता हूं। इन हीरे मोती से जितने भी हीरे मोती चाहे वो बना लेना, बना लेना। साधु की बातें सुनकर युवक की आंखों में चमक आ गई। वो खुश हो पड़ा। फिर साधु ने उसे अपनी दोनों हथेली आगे करने को कहा। हथेली आगे करो। युवक ने हथेली ऐसे आगे कर दी। साधु ने उसकी एक हथेली पर अपना हाथ रख दिया और बोला, बेटा, ये इस दुनिया का सबसे अनमोल हीरा है और इसे समय कहते हैं। इसे जोर से अपनी मुट्ठी में जकड़ लो। इसके द्वारा तुम जितने चाहो उतने हीरे बना सकते हो। इसे कभी अपने हाथ से निकलने मत देना। साधु ने फिर अपना दूसरा हाथ युवक की दूसरी हथेली पर रखा और कहा, बेटा, ये दुनिया का सबसे कीमती मोती है। इसे धैर्य कहते हैं। इसे अपनी मुट्ठी में जकड़ लो। जब किसी कार्य में समय लगाने के बाद भी परिणाम प्राप्त ना हो तो इस धैर्य नामक मोती को धारण कर लेना। यह धैर्य नामक मोती तुम्हारे पास है तो तुम इस दुनिया में जो भी चाहो उसे पा सकते हो। हाँ। युवक ने ध्यान से साधु की बात सुनी और उन्हें थैंक यू कह के वहां से निकल पड़ा। युवक ने सफलता प्राप्ति के 2 गुरु मंत्र प्राप्त कर लिए। उसने ठान लिया कि वो कभी समय को वेस्ट नहीं करेगा और सदा धैर्य से कार्य करेगा। और देखते ही देखते वह एक दिन हीरों का बहुत बड़ा व्यापारी बन गया। व्यापारी बन